हेलो फ्रेंड्स, आज हम मिल रहे हैं डॉक्टर रश्मि कोठारी जी से और उनसे बात कर रहे हैं बारिश में होने वाली खांसी के बारे में। हेलो मैम। हेलो हेलो एवरीवन। बारिश में सभी खांसी जुकाम जैसी बीमारियों से परेशान होते हैं। आज मैं आपको बताऊंगी कि सिंपल से इलाज से कैसे हम खांसी ठीक कर सकते हैं। हम सब बरसातों में अनार देखते हैं। अनार का छिलका लें, उसको सुखा लें और सुखाने में यदि टाइम लग रहा हो तो कच्ची अनार के छिलके को भी लेकर उसे पानी में उबालें। पानी में उबालकर जब वो काफ़ी उबल जाए, पानी आधा रह जाए, तो उसमें थोड़ा सा गुड़ या चीनी डाल लें और थोड़ी देर उबालें, फिर उसे छान लें। ये तैयार हो गया आपका कफ सिरप। और इस कफ सिरप को आप बार बार पिएं। जिनके गले में भी दर्द है वो इसे गुनगुना करके पिएं। 1 या 2 दिन में, 3 दिन में इससे खांसी ठीक हो जाती है। दूसरा, इस खांसी के लिए आप मस्टर्ड ऑयल यानी सरसों के तेल को अपने एनस में और अपनी नेवल में लगाएं और बहुत ही जल्द सर्दियों की बीमारी खांसी जुकाम आदि से छुटकारा पाएं। दूसरा, इस समय नींबू, ठंडी चीज़ें, दही, छाछ इनको छोड़ दें और गर्म भोजन का सेवन करें। पानी में काली मिर्च, थोड़ी सी तुलसी इसकी बना करके पानी में उबाल के चाय के जैसे बनाकर पिएं। तुलसी खाएं, बहुत जल्द फ़ायदा होगा। थैंक यू। थैंक यू मैम।